and welcome to yet another episode of the Kitabi Karwan podcast. Today's podcast is brought to you in association with Juggernaut. Aaj ka podcast bahut interesting hone wala hai because for the first time we are going to be doing a podcast that's in English and Hindi. But baat hi kuch aisi hai. Firstly, we have with us Dr. Gyan Chaturvedi, the amazing Padma Shri winner jinki kahaniyon aur lekhon ne kai readeron ko khushi, hasi, dukh, dard sab ehsaas karaya hai. Along with him, we have Saleem Yusuf ji, who has translated one of his most popular work, that is Baramsi, which was published in 1999 in Hindi, as Alipura and has been published by Juggernaut. Ye ek bahut interesting interview hai where we talk about the magic of translation, capturing the culture, the original culture of what stories and narrations are written as. Bina kuch zyada reveal kiye, let's just start the interview. Welcome to the Kitabi Karwan podcast, everyone. Aaj hamare podcast pe ek bahut hi interesting episode hone wala hai because for the first time we'll be doing this in Hindi and English. But because that's the kind of stage we have for our guest today, we have with us Dr. Gyan Chaturvedi, the author of Baramsi, and we have Mr. Saleem Yusuf with us, who translated it into the newly published Alipura. And I'm so excited ki aap dono is platform pe aaye. Main bahut zyada excited hu. एंड उससे ज्यादा मैं अभी शुरू करने के पहले ज्ञान जी को बता रहा था मेरी फैमिली बहुत एक्साइटेड है. आई एम फ्रॉम माय फैमिली ट्रेसेस रूट टू यूपी एंड उसमें मेरी मदर एंड अ फ्यू अदर पीपल हैव रेड अ लॉट ऑफ ज्ञान जी वर्क. तो वो बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे कि मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली करने को. सो पर राइट, तो वैसे तो ये जनरली लिटरेरी पॉडकास्ट होते हैं तो थोड़ी सीरियस बातें होती हैं, बट बिफोर दैट आई ऑलवेज लाइक टू स्टार्ट ऑन थोड़ा सा फन नोट. एंड you know, we live in this generation, you know, aajkal jahan pe all of us, including authors particularly, have this public persona, right? Aap jab publish ho jate hain to aapke interviews aate hain bahar, aapke life ke bare mein bahar aata hai bahut sari cheeze, and it's not as much as like a Bollywood star, but sure, aapki personalities are as public as they get. But mujhe hamesha lagta hai ki ek translator ya ek author ya editor, jo bhi literary duniya se associate hote hain, artistic duniya se associate hote hain, they have a secret side hidden away to them. Not that they're keeping it away from the world, but kuch cheeze jo apne liye hi rakhte hain. To aaj mera aap dono se pehla sawal to yahi hoga ki kya aap hame ek cheez bata sakte hain, shayad apne likhne ke style ke bare mein ya apni zindagi ke bare mein ya apne padhne ke style ke bare mein, jo shayad aapne aaj tak किसी को बताया ना हो या शायद पब्लिक इंटरनेट पे नहीं जानती हो या आपके ब्लर्ब से नहीं पता कर पाए. पहले सलीम बताएंगे, मैं बताऊं? सर आप दोनों जैसे फ्लो करना चाहिए. मेरे बारे में किसी को भी कुछ नहीं पता, तो आई मीन सीक्रेट्स का सवाल ही नहीं उठता है. ओके सलीम तो जो भी बताएंगे वो दुनिया, सलीम जो बताएंगे वो दुनिया के लिए पहली बार ही होगा. सलीम को तो हमने पहली बार पिछले ब्रॉडकास्ट में देखा है. Gyanji answer the question and then we can get on with it. जैसे मैंने शायद बहुत जगह देखिए, ऐसे सीक्रेट्स तो बहुत होते हैं हर एक की लाइफ में. मैं भी एक मनुष्य हूँ और मैं केवल राइटर के तौर पे नहीं, सच बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो पब्लिक में नहीं आती और नहीं आनी चाहिए और नहीं आएंगी कभी, ऐसा विश्वास रहता है. इसी विश्वास से आप वो सारी चीजें करते हैं, पब्लिक के सामने नहीं आएंगी, है ना जी. वो तो एक अलग ही किस्सा है, उस तरफ मत जाइए. लेखन से ही जोड़ के सोचते हैं कि लेखन से जोड़ के कुछ बात बताई जाए. जैसे मुझे नहीं मालूम कि मेरे कितने लोगों को पता है कि एक जमाने में मैं शायर था. मैं शायरी करता था और ये मेरे कॉलेज के जमाने की कुछ गलत आदतों में से एक है कि मैं जब कॉलेज में था, बीएससी वगैरह कर रहा था, जब वेटिंग फॉर मेडिकल में अपियर होऊंगा और जाऊंगा, तब मैं शायरी करता था और मैं बाकायदा मंच पर जाके शायरी करता था. वहां पे जैसे मंच लूटने वाली बात कहते हैं ना, तो मैं ऐसा, मैंने 11वीं कक्षा से लिखना शुरू किया था शेर व शायरी, और मैं 11वीं 12वीं मतलब बीएससी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर
and right to final when I got admitted in medical college. I was reciting shayari, jaake mancho par baithta tha baqaida. पढ़ा हुआ था कुछ, उससे मुझे लगा कि मैं शायद अच्छा शायर बन सकता हूँ, पर मुझे बड़ी जल्दी समझ में आ गया कि ये मेरा फील्ड नहीं, ये मेरी औकात ही नहीं है, ये मेरे बस की नहीं है, मैं नहीं कर पाऊंगा ये काम. तो फिर मैंने नहीं किया, मैंने छोड़ दिया इस चीज को. ये मेरे राइटिंग का एक पक्ष है जो उस समय मेरा इसमें ये बताने का इरादा ये हुआ है कि बहुत सारे राइटर हमेशा कोई, जैसे मैंने कविता से शुरू किया, फिर मैंने जासूसी उपन्यास भी लिखे. मैंने दो जासूसी उपन्यास लिखे थे जो कहीं और किसी और नाम से छपे, ये मैं बता चुका हूँ कहीं पर. पर ये शायरी वाले में काफी गहराई से बाकायदा गंभीरता से एक आध साल पैसे ही मिल जाते थे, तो पैसे ही मिलते हैं. शायरी का मजेदार चीज ये होती है कि आप कितना भी घटिया भी लिखो पर कुछ पैसे मिल जाते हैं, लिफाफा मिलता है. तो लिफाफा भी मिलता था और मुझे अच्छा लगने लगा था. पर मैं बड़ी जल्दी, तो होता ही है कि आपको अपनी, मुझे लगता है कि आपको अपने बारे में इवेल्युएट लगातार करते रहना. बट मैं आज तक अपने आप को इवेल्युएट करता रहता हूँ कि मैं आगे क्या करूँ, और मैंने अभी तक जो किया उसमें क्या कमियां हैं, कहाँ गड़बड़ हो रही है, क्या कुछ और चीज की जा सकती है, कहीं कोई ट्रैक बदलने की बात नहीं करता कुछ. हर बार आप हर पुराने उपन्यास से नए उपन्यास में ट्रैक बदल के ही उतरते. तो आप वो चीज, वो मैंने तब से सीखी है. तब मेरे को एकदम समझ में आया कि मैं गलत दिशा में जा रहा हूँ, ये मेरी दिशा नहीं है. यद्यपि मेरे को तालियां मिल जाती हैं, लोग शहर में, छोटा सा शहर था छतरपुर, लोग पहचानने लगे थे कि यार ये आदमी लिखता है और ये पढ़ता है, अच्छी कविता पढ़ता है. पर मेरे बहुत जल्दी समझ में आ गया था. तो ये बहुत जल्दी आपको, जितनी जल्दी समझ में आ जाए आपको कि गलत क्या हो रहा है आपके साथ और या आप क्या गलत कर रहे हैं जी, वो आपको कहीं जिस जगह है वहां से ऊपर उठाता है. पर ना या तो आप वहीं रह जाते हैं और आगे बढ़ते नहीं और अपने ही दरवाजे बंद कर देते हैं शायद आगे बढ़ने के. तो मैंने हमेशा हमेशा दरवाजे खोलता गया हूँ जिंदगी में, हर लेखन में, खासकर मैं बात करूंगा कि मैं लगातार पुराने से कभी संतुष्ट हुआ ही नहीं. लिखते हुए मुझे हमेशा लगा कि अब यार हो गया, अब इससे बाहर निकलो, जाओ कहीं और कुछ और करो. तो वही है मेरे लेखन का सारा प्रोसेस. और उसमें ये शायरी वाला स्टेप शायद बहुत कम लोगों को पता हो कि मैं एक जमाने में अच्छा सा शायर, लोकल शायर अच्छा से कहलाता था, और वो तालियों का मोह छोड़ के इसमें आया. मतलब ज्ञान जी, मेरे दिमाग में अभी इतने सारे ख्याल दौड़ रहे हैं कि जैसे, मतलब एक तो कि काश हमें आपकी शायरी कभी पढ़ने को मिलती या सुनने को मिलती, बट उससे अभी भूल चुके हैं शायरी कुछ भी. बट उससे ज्यादा मुझे दिमाग में एक चीज ये दौड़ रही है कि यू नो, आजकल आप किसी, काफी ऑथर से बात करो या किसी भी, इनफैक्ट ऑथर्स ही नहीं, कोई भी आर्टिस्ट से या कोई भी इनफैक्ट प्रोफेशनल लोगों से, ये जो आपने बहुत सुंदर चीज कही कि हमें अपने आप को हमेशा इवैल्यूएट करते आए हैं आप हमेशा अपने आप को, कि हाउ डू यू पुश द बाउंड्री ऑफ द आर्ट दैट यू आर डूइंग, राइट? दैट आई थिंक इज वेरी लैकिंग आजकल. एंड इट्स वेरी रिफ्रेशिंग टू हियर कि आप इतने प्रसिद्ध ऑथर होने के बाद भी आप ये पर्स्यू कर रहे हैं, बिकॉज अ लॉट ऑफ ऑथर्स दीज डेज हैव द ऑपोजिट, दैट वो अपना एक स्टाइल डिस्कवर करते हैं इनिशियली एंड देन दे स्टिक टू इट रादर देन इम्प्रूव इट. सो इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग टू हियर फ्रॉम योर एंड. But now I'll come to the translation at hand, and I'm very curious to know ये idea कहाँ से आया था? Was it sir ज्ञान जी आपका idea था, सलीम जी आपका था, या was it juggernaut? ये कहाँ से, after so many years, 1999 का 2020-21 में 20 साल बाद translation उसका publish हुआ, after I think 13 times it was reprinted, I think, Param ji. Yeah. And तो उसके बाद ये ट्रांसलेशन का आइडिया आया कैसे सर? ये देखिए, मेरे को और लोगों से भी होता ही होता कि आपका दायरा बढ़ना चाहिए अंग्रेजी में बहुत, और यंग लॉट जो आप लोग हैं, जैसे जिस एज में आप हैं और आपके साथ ही मेरे बच्चे जी, मेरे बच्चे नाउ एक्चुअली आई एम 70 ईयर आपके सामने बैठा हूँ, मैं 70 साल का, मेरे बच्चे 35-34 ऐसे हैं दोनों, एक डॉक्टर एक इंजीनियर, वो सब अंग्रेजी किताबें पढ़ते हैं, इंग्लिश मीडियम इंग्लिश का ही पढ़ते हैं. हिंदी उन्होंने ही वो पढ़ना शुरू की, ठीक है मेरी बेटी ने मेरा वर्क पढ़ा, उसने पसंद आया, उसी ने आलू पर पढ़ा था, उन्हीं से मैंने इनका ट्रांसलेशन भी इवेल्यूएट कराया था कि एज ए यंग रीडर तुमको ये ट्रांसलेशन कैसा लग रहा है जो सलीम ने दिया है मेरे को, कि सर मैं ऐसा करना चाहता हूँ. पर ये मैंने पाया था कि जिस ईडियम में मैं लिख रहा हूँ, जिस तरह का हिंदी, और हिंदी में भी लोक भाषा का जो तत्व है, जो मिठास है बुंदेलखंड की और
गांव के उसका मुहावरा है जो व्यंग का बातचीत का जिस उसके अंदर जो ह्यूमर एक अंडरकरेंट चलता रहता लगातार उसे आप ट्रांसलेट लगभग मान के चलता हूं मैं तो मान के चलता था इट इज नॉट ट्रांसफर ये दिस कैन नॉट बी ट्रांसलेटेड नोबडी कैन ट्रांसलेट इट बिकॉज इक्वल इडियम आपको उसी तरह का चीज आपको अंग्रेजी में ढूंढना पड़ेगी दोनों जगह आपकी गति बहुत अच्छी होनी चाहिए यू शुड बी इन बोथ दी लैंग्वेजेस बहुत अच्छा होना चाहिए हिंदी में भी उस तरह का होना चाहिए तो मेरे को ऐसा कोई मिला नहीं मेरे को मन में था कि इसको ही ट्रांसलेट होगा तो क्यों मेरी बेटी ने जब मेरा 12 मासी पढ़ा था कहीं दिल्ली में वहां पर एक कैफे कॉफी हाउस में कुछ किताबें लगी रहती हैं आप जानते हो जनरेशन वाले हैं तो किताबें पढ़ने लोग पढ़ते हैं वहीं रख देते हैं वो पॉपुलर किताबें होती एंड तब तक मेरी बेटी को पता नहीं था कि मैं बहुत बड़ा राइटर हूँ जबकि मेडिकल कॉलेज में पढ़ रही थी वो लेडी हार्डिंग में वहां से अपने दोस्तों के साथ बैठी हुई थी कैफे कॉफी डे में कनॉट प्लेस पे कहीं कोई है और शी वाज सो एक्साइटेड कि मेरी 5-6 किताबें वहां लगी हुई थी हिंदी में एंड शी गेव मी अ रिंग फ्रॉम देयर ओनली अरे पापा आप तो यहाँ पर किताब रखी हुई है तो मैंने कहा मैं लिखता हूँ नहीं नहीं पर कैफे कॉफी डे में आपकी किताब है तो मैंने कहा मैं पॉपुलर भी हूँ मेरे बहुत किताबें बिक उसके बाद उसने 12 मासी पढ़ा यही वाला जिसका इसने अलीपुरा ट्रांसलेट किया है और उसने मेरे को लिख भेजा था अब तो मेरे पास है नहीं वो कहीं लेटर लिख के भेजा था कि दिस इज वन ऑफ द बेस्ट बुक इन इन वट एवर आई हैव रेड उसने उसकी रीडिंग बहुत जबरदस्त है उसने 8वीं क्लास में शेक्सपियर कंप्लीट मंगा के पढ़ना शुरू किया था ऐसी वाली लड़की है उसने मैंने आज तक जो पढ़ा है ये किसी भी उससे बेस्ट है और आपने बहुत अच्छा लिखा तो मुझे लगा था तब लगा यार कि यंग बच्चे जिनको हम कहते रहते हैं कह रहे तो हिंदी पढ़ते ही नहीं है आप जब तक उसका स्वाद नहीं देंगे उनको तो आप कैसे निकलेंगे पल्प किस्म का जो इंग्लिश लिटरेचर इस समय चलता है और खूब खरीदा जाता है और उनका इतना नाम है और आप वो ऑलमोस्ट पल्प फिक्शन जैसा चल रहा है उसमें आप एक जेन्युइन फिक्शन से कैसे इंट्रोड्यूस करेंगे उसको तो मैं बहुत अच्छा कि यार मेरे कुछ वर्क मेरे 6 उपन्यास हैं अच्छा सर राइट कोई आदमी अनुवादक मिल सकता है कोई ट्रांसलेट कर सकता है क्या एंड देखिए किस्मत और संयोग की बात है दैट एट द सेम टाइम सलीम वाज एक्चुअली सर्चिंग मी एंड माय टेलीफोन नंबर फॉर 6 मंथ्स बिकॉज ही वाज इन लव ऑफ दिस 12 मासी and for around 5 years as he said if I'm not wrong and he wanted to translate it was not getting my number because 12 masi par jo number mera tha phone ka wo landline number tha jo defunct tha and he was hamare salim sahab itne seedhe saade aur bahut alag kism ke aadmi hain ki he could not get my number jabki bahut sare aur telephone number doctors ke to main popular doctor also bhopal mein to mil jate hain पर उन्होंने नहीं मिला उनको और फाइनली वन डे समवेयर समहाउ ही गॉट टेलीफोन नंबर ऑफ माय रिसेप्शन डेस्क ऑफ माय हॉस्पिटल वेयर ही स्टार्टेड गिविंग ए रिंग एंड प्रोबेबली 2-3 टाइम्स दैट लेडी रिफ्यूज्ड शी थॉट दैट ही मस्ट बी सम पेशेंट और सर गुस्साएंगे फालतू पेशेंट को नंबर देते रहते हो और डिस्टर्ब कर रहे हैं पेशेंट नहीं वन डे इन्होंने फिर दूसरे तीसरे अटेम्प्ट में उसको डांटा कि मैं उनका मरीज नहीं हूँ आई एम नॉट हिज पेशेंट आई वांट टू टॉक टू हिम अबाउट अ बुक तो आप मुझे उनका नंबर उनसे कनेक्ट कराइए शी टोल्ड मी ऑन द अदर फोन कि सर एक कोई है जबलपुर से और ऐसा कहना चाहे कह रहे हैं मैंने कहा मेरा फोन नंबर दे दो मोबाइल नंबर दे दो एंड वील टॉक और फिर मोबाइल बात भी ये पहली नजर में प्यार जैसी मामला था लव एट फर्स्ट साइट He is so genuine and इतने down to earth आदमी हैं और इतने उनकी आवाज में इतनी मिठास है इतनी humble हैं और उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपका ही उपन्यास मैंने पहला अगर उन्हें याद होगा मैंने उनको discourage किया कि ये संभव नहीं है ये this is not transfer ये this can not be translated probably और ये करीब करीब ऐसा translation हो जाएगा जैसे बल्कि वो तो जो शिजाल शुक्ल का एक बा जो उपन्यास है जो बहुत चर्चित है हिंदी का पहला बड़ा व्यंग उपन्यास जो माना जाता है वो ढंग से अनुवाद नहीं हो पाया तो आपको तो अनुवाद करने में ये तो ज्यादा लोकल डायलेक्ट है इसमें जी
तो मेरे को मैं पर आप करना चाहें करके देखें और भेज के बताइए मेरे को, कुछ कर सके तो मैं बताता हूँ आपको। इटुल मेरा पहला चैप्टर तैयार है, मैं तो आपको ढूंढ रहा हूँ और मैं आपको भेजता हूँ। देन ही सेंड मी, उन्होंने मुझे भेजा, मैंने अपने बच्चों को दिया। मैं तो खैर मैंने भी इंग्लिश बहुत मैं पढ़ता हूँ, ऐसे में ह्यूमर वाला बहुत सारा पढ़ा हुआ है मैं इंग्लिश, पर इंग्लिश लिटरेचर को मैं इंग्लिश ट्रांसलेशन को इवेल्युएट कर सकूं कि ठीक हो रहा है कि नहीं, मैं नहीं जानता था। सो आई थॉट जो रीडर होंगे इस किताब के वो ये मेरे बच्चे होंगे राइट, या उन बच्चों से बच्चे होंगे। तो मैंने उनको कहा कि तुम बताओ ये ट्रांसलेट करने वाले हैं सलीम जी कैसा किया है। तो मेरा ब्रदर, मेरा जो बेटा है बहुत ही एक्साइट हुआ, सुपर एक्साइट, मेरी बेटी भी, कि बहुत अच्छा ट्रांसलेशन एंड यू शुड टेल हिम दैट गो अहेड। सो मैंने इनको कहा करो आप, फिर आराम से, बड़े आराम से करने वाले आदमी हैं ये, लगभग शास्त्रीय संगीत जैसा दिल से करते हैं उसको, फास्ट म्यूजिक वाला मामला नहीं है, बहुत आराम से फिर करके, फिर रिराइट करके, फिर कुछ भेज के, फिर बीच में कह के कि तो हो ही नहीं रहा, खराब हो रहा है, अच्छा मैं फिर से कर रहा हूँ, बहुत प्यार से। फिर ये वॉट एवर ही डिड इज बिफोर अस अलीपुरा एंड हम तो आई एम मोर देन सेटिस्फाइड, माई बोथ सन एंड डॉटर आर मोर देन सेटिस्फाइड। एंड मैं समझता हूँ ये बेहद कठिन था, ये बेहद कठिन, आई एम श्योर सर। Sir, but and in fact, kudos to Salim ji, because and that is what I wanted to come to. Because something that I realized is one really beautiful thing about the translation is, sir, आप सलीम जी आपने बेझिझक कहीं पे अच्छा कुछ जहाँ पे brother ने use किया, भैया use किया, that is the key I think to you know capturing such difficult translations. कि जब ये मैं आपको बताने वाला था कि मैंने एक बार पहले किसी ट्रांसलेटर का इंटरव्यू लिया था, शी ट्रांसलेटेड कोई एक 1960 की सुनील गंगोपाध्याय की एक किताब थी रॉक्ड करके, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था और उन्होंने एक बहुत सुंदर बात बोली थी, शी स्पोक वेरी ब्यूटिफुली अबाउट हाउ द इंग्लिश लैंग्वेज और लाइक द वेस्टर्न लैंग्वेजेस आर अनएबल टू कैप्चर इंडियन रिलेशनशिप्स, कि जो यहाँ पे हमारे चाचा ताऊ होते हैं वो वहां पे अंकल ही रह जाते हैं, या मटर्नल अंकल में मामा वाली फील ही नहीं आएगी आपको कभी कि आप उनके बारे में जब पढ़ रहे हैं, है ना। बट सलीम जी, आई रियली वांटेड टू आस्क यू दिस, हाउ व्हाट वाज योर जर्नी विद द बुक? आपने मेरे को ज्ञान जी ने जैसे बताया कि आप उनको सालों से ढूंढ रहे थे, बट आपने ओरिजिनल किताब कब, आपको अगर याद हो आपने कब पढ़ी, या आपको कैसे आपको ये आइडिया कि मुझे ये ट्रांसलेट करना चाहिए? तो मैंने पहली मरतबा इसे साल 2000 में पढ़ा था और उसके बाद मुझे सीधे सीधे ख्याल तो नहीं आया कि मैं इसको ट्रांसलेट करूंगा, क्योंकि मेरी हिंदी बहुत अच्छी नहीं है और मैं ज़्यादा हिंदी में पढ़ा भी नहीं था उस वक्त, अब थोड़ा ज़्यादा उससे, लेकिन अभी भी मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ हिंदी पे। तो 3-4 साल बाद ये किताब यू नो मेरे दिमाग में बढ़ती चली गई और मैंने सोचा कि अभी इसका ट्रांसलेशन होने ही वाला होगा, कोई प्रोफेशनल ट्रांसलेटर बैठेगा इसके साथ। तो मैंने अपने मज़े के लिए इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश की थी अराउंड 2004 or 2005 एंड आई एम अफ्रेड इट डिड वर्क आउट टू वेल, यू नो इट वाज द ट्रांसलेशन आई थिंक वाज रादर लेबर्ड बिकॉज़ आई यू नो ट्राइड वेरी हार्ड टू रिकैप्चर द लिटरल सेंस ऑफ द हिंदी एट एवरी टर्न एंड व्हाट दैट डज इज किल्स द ह्यूमर, सो ऑल द ईज ऑफ वेदी'स डिक्शन वाज लॉस्ट इन दैट ट्रांसलेशन एंड आई कुडंट सी अ वे थ्रू, सो आई gave it up as a bad job. And then I went on with I was doing at the time, I was a school teacher in those days, and it was in 2018 that I decided to have another go at the book, because I was at loose end that year and I was wondering what to do next, and I thought, well, why not try it again, because the book, you know, hadn't really left my mind. So that's when I sat down with it and had another go, and I thought this time it read closer to the style of the Hindi. That's when I decided to reach out to Dr. Chaturvedi. Right. And obviously he's told us about how, you know, you called him and sent over the first chapter and he approved of it. But I'm sure like there were, and he mentioned it as well, and I'm sure it was a very challenging task, right? I mean, I completely agree with you. This is the kind of book, I mean, I've read it and
I mean, I like to think of myself as someone who's read a decent amount of books and read a good amount of literature. I completely get where you're coming from. Like, this is the kind of book that, you know, will stay in your mind. But what was the most difficult part for you during the translation, if I can ask in any short way or so? Sure. I must confess to you that the translation, I mean, all of it was difficult, but hugely enjoyable. Because, you know, with every attempt, I could see myself coming a little closer to the range of effects that, you know, Gyan Chaturvedi has in Hindi. And there's virtually every kind of humor on display, for instance, you know, from wordplay and puns to low comedy to arch, you know, satire to irony and tongue-in-cheek comments and the most wonderful dialogue. So it's how do I express it? The attraction of this novel were its paradoxes. And, you know, it's a radiant novel about a cultural dead end. And recapturing that sense, I think, was the most challenging as well as the most enjoyable aspect of it. Okay. Okay. So I'll just take a step back and just redirect this another question to Gyanji. Gyanji, ye kitab jo hai, this is, you're very right, like the translation is something that'll be read by people of my age, right? And a lot more people who are reading in English these days. Something that resonated with me, you know, when I was reading this book is about how real this was, how beautifully it actually captured the culture. Although main Bundelkhand ka hoon nahi, nahi mere zyada koi relatives hain wahan ke, but main UP bahut gaya hoon bachpan mein. Meri jo puri family hai Uttar Pradesh se apna roots trace karti hai. To book padhte waqt main kafi had tak kafi samay अपने बचपन के दिन या अपने रिलेटिव्स के साथ बातें, यू नो, जो छोटी छोटी चीजें हैं वो ट्रेस बैक कर पा रहा था कि यू नो दिस वर दिस कनेक्शंस दैट वर बीइंग ड्रॉन. तो मेरा आपके लिए दो पार्ट का सवाल है. और ज्ञान जी, इज देयर अ डॉग बार्किंग एट इन द बैकग्राउंड? बाहर जो बाहर के स्ट्रीट डॉग्स हैं उनका आपका कोई अच्छा कोई हां जी हो रही है कंट्रोल. पहला सवाल ये है कि आप जब ये किताब लिख रहे थे, आपके आपके दिमाग में आपका गोल क्या था? ये कहानी कैप्चर करना या अपने रीजन की इडियोसिंक्रेसीज या वहां के लोगों का कल्चर कैप्चर करना, या फिर आप बस कुछ डॉक्यूमेंट करना चाहते थे, जो कुछ ख्याल जो आपको आए थे? एंड दूसरा सवाल मेरा एक्चुअली ऐसा है जिसका मैं सलीम जी से भी कुछ रिस्पॉन्स चाहूंगा, जहाँ की ये, और ये मेरे साथ, ये मैंने एक्चुअली काफी जगहों पे नोटिस किया, क्योंकि इवन दो अ लॉट ऑफ द लिटरेचर टुडे वी रीड इन इंग्लिश इज, यू नो, वी डीम इट टू बी इन एक्चुअल इंग्लिश, बट इट्स एक्चुअली रिटन इन सम अदर लैंग्वेज. समथिंग लाइक मुराकामी, ही इज अ वेरी पॉपुलर ऑथर फ्रॉम जापान हु राइट्स इन जापानीज एंड इज ट्रांसलेटेड टू इंग्लिश. और गैब्रियल मार्केज, वन ऑफ द बेस्ट ऑथर्स वी हैड, he used to write in Spanish and now he's read in English a lot more, right? So ye sawal hamesha rehta hai, right, ki kya ek translation kabhi bhi ek culture ko puri tarah capture kar sakta hai ki nahi, aur kya ek author ka jo genuine original khayal hai, kya wo ek translation mein kabhi puri tarah aa pata hai ki nahi? Aur ye sawal main aap log se genuinely puchna chahunga, kyunki yahan pe mere paas ek bahut unique opportunity hai. Mere paas ek author aur unki hi translated kitab by the same translators here. So pehle Gyan ji aap, and fir Salim ji main aapke dono hisson ka pehle pehla hisse ka jawab to mujhe hi dena hai, dusra shayad hisse ka hum dono ko dena hai. Pehla hissa aap jo aapka hai wo ye hai ki maine kya kuch soch kar ye novel likha, koi ek kahani keh raha tha kya main, या मैं मतलब इसके पीछे वन लाइनर क्या था. आमतौर पे कई उपन्यासों के मैंने आगे के कई दो तीन उपन्यास ऐसे लिखे जब वन लाइनर मेरे मन में कुछ आया, एक विचार मन में आया, एक थॉट मन में आया कि इसके अराउंड एक किताब बनेगी, इसके अराउंड कुछ कहानी बन सकती है क्या. पर ये कहानी मेरे सामने थी एक्चुअली, इसमें मेरा बचपन है. और बहुत अच्छी बात यह है, देखिए आप जब कहते हैं ना कि आप कभी बुंदेलखंड नहीं गए जी, मुझे आप नहीं दिख रहे, सलीम जी दिख रहे हैं. तो
सलीम जी लिख रहे हैं कुछ, तो मेरे को हमेशा बहुत ये चीज, आपने पहली बार नहीं कही कि सब मैं बुंदेलखंड के नहीं हूँ, फिर भी मुझे किताब अपनी सी लगी। ऐसा मुझे पंजाब से लोगों ने कहा है, गुजरात के लोगों ने भी एक आदमी कहा है कि सर आप कहते हैं कि ये बुंदेलखंड की कहानी है, ये तो हमारे गांव की भी कहानी है, हमारे घर की भी कहानी है, हमारे ऐसे ही भाई हैं। अभी लंदन में एक डॉक्टर है, डॉक्टर अली करके, उन्होंने एक लिख के भेजा था कि सर किसी और को के थ्रू मेरे पास मैसेज भेजा था कि मैंने सर का उपन्यास पढ़ा है और उसमें जो एक पात्र है बड़े भाई का, गुच्चन नाम है जिनका, तो मुझे वो इतने भाई थे हमारे घर में, हम चार भाई थे, हम सबके नाम छुट्टन और सब रख लिए थे क्योंकि हर एक वो ट्रेट था कहीं ना कहीं किसी में, और हम पहचानने लगे थे एक दूसरे को। तो मेरे बड़े भाई साहब गुच्चन थे और मेरा जो मेरा ईमेल एड्रेस है वो gucchan@gmail.com है और आज भी है, पिछले 20 साल से है, लंदन में हूँ मैं, पर मेरा 20 साल से gucchan@। तो ऐसे ऐसे प्रेमी भी हैं जिन्होंने उसमें अपनी छवि देखी लोगों में। तो सारी बात इसकी नहीं है कि आप क्या कहते हैं, पर आप कितना डूब के कहते हैं, सारी बात ये है जी। सारी बात ये है कि आप कितना डूब के कहते हैं, आप अपने पात्रों से, जैसे इसमें जो लड़की है जिसकी शादी नहीं हो रही है, बिबो जो है, सॉरी जो ये है, हाँ बिन्नू जो जिनको हम कहते हैं, बिन्नू मतलब घर में बिटिया को बोलते हैं, बिन्नू जो है उसकी शादी नहीं हो रही है, तो उसके लिए मेरे को एक हिंदी मधु कांकरिया करके एक हिंदी में अच्छी राइटर मानी जाती है, काफी उनकी किताबें आई हैं, उन्होंने मुझसे पूछा था बाकायदा उत्सुकता बस सामने आके कि ज्ञान जी आपने ये कैरेक्टर कैसे लिखा, क्योंकि ये तो किसी स्त्री के मन में जब तक आप ऐसे को समझते नहीं है तो आप कैसे लिख सकते हैं उसकी इतनी व्यथा जो होती है, जिसको रिजेक्ट करके चले जाते हैं लोग, आते हैं रिजेक्ट कर जाते हैं, देखते हैं, फिर वो अगली शादी की तैयारी में होती है और बूढ़ी होती है। तो मेरा कहना ये है इन सब चीजों में, ये उपन्यास बुंदेलखंड का कैसे बन गया, या आपको, आप उस कल्चर से ही नहीं, आप बॉम्बे में ब्रॉट अप हुए, आप उस कल्चर से ही नहीं, माँ बाप चाहे यूपी के ही हों, आपके कुछ रिलेशंस कभी यूपी वाले मिल जाते होंगे, कभी आप कुछ फंक्शंस में जाते होंगे, तो यूपी छोड़ दीजिए, मैं तो कह रहा हूँ ना पंजाब का भी आदमी कहता है गांव के ये इस तरह के रस्टिक कैरेक्टर्स, हमारे गांव में भी सब ऐसे ही भाई हैं, ऐसे ही लोग हैं, ऐसे ही कुछ, एक आध खिलंदड़ा है, एक आध ऐसा है, एक आध झूठा किस्म का आध्यात्मिक हो जाता है, ऐसे लोग हैं, हर घर में होते हैं, और आप जब आप उनको लिखते हैं, मेरा अपना अनुभव ये मैं 12 मासी के अनुभव से नहीं बोल रहा, अब मैं 6 बड़े उपन्यास लिखने के बाद ये वाली बात कह रहा हूँ कि आपके चरित्र मेरे चरित्र बहुत वेरिड है। मैंने रामकथा पर भी एक उपन्यास लिखा है जहाँ राम जी भी हैं और भरत जी भी हैं और अयोध्या है, और अयोध्या उस जमाने की, रामचंद्र जी की जमाने की, और मैंने व्यंग उपन्यास लिखा है। तो आप उस जमाने के व्यक्ति की मानसिकता में और उसके चरित्र में कितना उतर के उस जैसा महसूस कर पाते हैं कि नहीं कर पाते, कहानी की सफलता उस पर निर्भर करती, कहानी वहां पकड़ती, कहानी आपको वहां पकड़ती। तो मेरे मन में जब मेरे ये मेरा देखा हुआ था, मेरी ननिहाल दधियाल, मेरा गांव, ये देखा हुआ था, मुझे लगता था कि कहानी में इस जीवन की कहूं, बिल्कुल मेरे मन में कुछ चरित्र थे और कोई कहानी नहीं थी सच, ये कहानी जैसे जीवन होता है ना सर, कि आप अभी आज सिद्धार्थ जी आप ये कर रहे हैं, आज क्या आप करने वाले हैं, आप प्लान नहीं कर सकते लाइफ जी, आप ऐसी, मैंने उपन्यास प्लान नहीं किया, मैंने एक, और वहां कहीं आपको भगवान की फीलिंग हो जाती है, एज इफ यू आर गॉड, आप खुदा की तरह अपने चरित्रों का फेट तय कर, आप अब ये क्या करेगा अगला, अगले चैप्टर में क्या करने वाला है, अगर इस सर्कमस्टांसेस में फंस गया ये गुच्चन और ये 4-5 जो मेरे पात्र हैं, इनको कैसे जाना चाहिए, मैंने ऑन द स्पॉट तय करता गया और कहानी बढ़ती, मैंने कोई मन में मेरे ऐसे कहानी नहीं थी, मेरे मन में केवल 4-5 चरित्र थे जिनकी मैं कहानी कहना चाहता था, इसके आगे कहानी उन चरित्रों ने लिखवाई है, ऐसा कह सकते हैं कि वो आप, वो अपने आप से आपको हाथ पकड़ के जैसे लिखवाते जाते हैं, और या फिर आप, अब आप सोचते हैं क्या कहाँ जाना चाहिए गुच्चन को फाइनली,
तो क्वेश्चन को गायब हो जाना चाहिए, मान लीजिए वो निकल गया, अब क्या उनका उनका जहां पहुंचता है वहां से उनको संन्यास में चले जाए, संन्यास में गए कहाँ गए, नोबडी नो चले गए। तो वो आपने अंत हर पात्र का आप फेट सोचते हो उपन्यास लेखन में। मैंने एक सलीम जी एक मैंने एक आर्टिकल लिखा था जो इंडिया टुडे ने छापा था, अंत की गढ़ंत, हाउ डू यू फैब्रिकेट, फैब्रिकेट ही कहें वर्ड्स अंग्रेजी में, गढ़ंत गढ़ना, आप कैसे गढ़ते हैं, कैसे आप किसी भी कहानी का या उपन्यास का अंत के अंत में कहां जाएगा उपन्यास जी। तो उपन्यास का अंत जो होता है, फिर मैंने उसमें लिखा था कि हर पात्र की एक कहानी है और उस पात्र की कहानी हो सकता है बीच उपन्यास में खत्म होने वाली हो, तो उसे आगे खींचना नहीं चाहिए, उसे वहीं खत्म करना चाहिए। तो हर चरित्र कहाँ खत्म होगा ये आप लिखते हुए तय करते आते, तो आप लिखते हुए तय करते हैं कि गुच्छन यहाँ तक जाएगा, ये छुट्टन यहाँ तक जाएगा, तो ये साहब यहाँ तक जाएंगे, तो ये साहब यहाँ तक जाएंगे। मैं तो अब तो इतने दिन हो गए मैं नाम तक भूल गया, आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं नाम नहीं ले पा रहा हूँ पात्रों के, या बिन्नू का क्या होगा या इसका क्या होगा। तो हर पात्र को एक जस्टिफाइड एंड तक जब पहुंचा दिया, जो कहानी में जो कंट्रीब्यूशन है उसका, जब वो पूरा हो गया उसके आगे उसे घसीटना हो जाता है, वो रिकॉग्नाइज करना, उस हद तक उस पात्र के अंदर घुसे रहना और वो रिकॉग्नाइज करना कि मेरा आप कंट्रीब्यूशन खत्म हो गया इस उपन्यास में, तो मुझे अब यहाँ चुप हो जाने चाहिए, तो मैं उस उपन्यास में उस चरित्र को वहां रोक दूंगा, उससे आगे नहीं जाने दूंगा। और ये इसी उपन्यास की कथा नहीं, बहुत सारे उपन्यास हैं मेरे दिन में कि मैंने कुछ कुछ पात्र बीच में बिल्कुल ही छोड़ दिए आगे, क्यों मुझे मालूम था इसका यहीं तक रोल है, इससे आगे ये केवल बस आएगा उसके लिए भर्ती खाते के लिए और नहीं आएगा, उसका रेफरेंस आगे कहीं आके यू मेक इट अलाइव इन द माइंड ऑफ पीपल कि हम उसे भूले नहीं है पर अब उसका रोल नहीं। ऐसे करके कुछ पात्र इकट्ठे किए थे, वो लोकेल मेरे मन में था, वो ननिहाल मेरे मन में थी, जहां 2 महीने की जो गर्मियों की छुट्टी एक जमाने में होती थी बच्चों की और अपने ननिहाल जाते थे, तो ननिहाल का माहौल 2 महीने आप जो देखते थे उस मऊरानीपुर हमारा ननिहाल है उसकी गलियों में जो घूमते थे आप शाम को, वहां नदी पे जाया करते थे, वहां के मरघट पे जाया करते थे, वहां छत पे बैठे रहते थे और गर्मी के बे इंतहा गर्मी और ना बिजली है ना कुछ है, पानी की भी समस्या है, पर आप उसमें मजा ले रहे हैं, आपको ना गर्मी महसूस हो रही है ना कोई अभाव महसूस हो रहा है, पानी नहाने के लिए पानी खत्म हो चुका है, पानी है नहीं, बुंदेलखंड में पानी की समस्या है, पर आप उस जिंदगी का पूरा मजा लेके 2 महीने आते थे। तो सारा खट्टी मीठी यादें जो थी वो फिर मैंने कहीं इसमें आती चली गई होंगी, लिखना शुरू किया तो 4-5 पात्र जो मेरे मन में थे जो मुझे लगता था उन पर मुझे लिखना चाहिए। इसमें जो माँ का पात्र है वो मेरी मामी जी एक होती थी जो विधवा थी, बिल्कुल यंग एज में विधवा हो गई थी, उनके 4 बच्चे थे और वो मेरे लिए एक सेंटर करेक्टर थे, मेरे मन में था कितना इस औरत ने संघर्ष किया और मरते मर गई, उनको वो चीज नहीं मिली जो उनको जो जिसके लिए उन्होंने पूरा जीवन लगाया, वो बच्चे ठीक नहीं हो पाए वैसे निकले नहीं जैसा उनका सपना था, उन्होंने पूरे प्रयास किए, उन्होंने पूरा जीवन लगा दिया उन बच्चों में और बच्चे निकले। अब उसके आगे वो एक मेरे मन में एक कहेंगे एक सेंट्रल थीम ये थी कि एक माँ की कहानी जिसके बच्चे उसके पूरे प्रयासों के बावजूद कहीं नहीं पहुंचते, वो वहां तो पहुंचते नहीं है जहां माँ चाहती है, वरना वो कहीं नहीं पहुंचते, वो भटकते रह जाते, तो ये उनके भटकाव की कहानी। अब मैंने लिखना शुरू किया तो फिर मैं अपने हिसाब से उनको तय करता गया, फिर मैं मामी जी के परिवार से की जो कहानी है उनके बच्चे उनसे अलग हो गया, पर मैंने वो जो पात्रों का ट्रेट तय किया था कि ऐसा बिहेव करेंगे उस हिसाब से वो कैसे बर्बाद होंगे, वो बर्बाद होने की कहानी फिर वो कहानी में से निकलती आती कि इसको ऐसा बर्बाद करते हैं, इसको ऐसा बर्बाद करते हैं, इसको ऐसा बर्बाद करते हैं, वह तब मैंने कहा ना तब आप भगवान की तरह सोचते हो, इसका फेट आप तय करते, इसको यहाँ बर्बाद करेंगे, इसको यहाँ बर्बाद करेंगे, ये ऐसा रह जाएगा, ये ऐसा फेल हो जाएगा लाइफ में, पर वो माँ का कैरेक्टर सेंट्रल बना रहता है कि वो बाकायदे सपने देखती रहती कि नहीं कोई बात, अरे नहीं नहीं ये तो वो उस उसकी असफलता को भी स्वीकार नहीं करती, वो मान के चलती है मेरे बच्चे अच्छे हैं इनके साथ अच्छा ही होगा ऐसा बोलती है वो एक मेरे मन में एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर था उसकी माँ का जिसमें मैंने अम्मा बनाया कि मुझे लगा ये कहानी कहना चाहिए, ये चरित्र मैंने देखा है और ये कहानी जाना चाहिए, और लोगों को पकड़ ली उसको, उसने
लोगों को पकड़ा, लोगों ने बहुत पसंद किया। फिर और भी पात्र आते गए, पर हर पात्र में मैंने तो बदमाश होगी सोचा, अगर कोई बदमाश है मैंने अगर वो पूजा पाठ में बैठे रहते हैं तो मैं बाकायदा उस आदमी के मानसिकता में उतरा हूँ जो पूजा पाठ में लगा हुआ है विदाउट नोइंग क्या होने वाला है। तो एक परकाया प्रवेश की कला जो है उसको इस्तेमाल करने की कोशिश की है, वो जो राइटर में होनी चाहिए, मुझे लगता है हर राइटर में होनी चाहिए कि वो सोच सके दूसरे की तरह। ज्ञान जी, बट आपकी बात सुन के मुझे इतनी खुशी मिलती है ना, बिकॉज दीज आर द काइंड ऑफ ऑथर्स आई थिंक एवरी रीडर वॉन्ट्स टू रीड, जो सिर्फ कहानी लिखने के लिए कहानी नहीं लिखते हैं बट उनके कैरेक्टर्स में इतना प्यार होता है, उनके कैरेक्टर्स में ये थॉट होता है, बिकॉज ऑफन यू फाइंड इट्स आपकी राइटिंग जो है ना, और आपकी ये सिर्फ ट्रांसलेशन पढ़ने से ही मुझे पता चल जा रहा है, तो ये ओरिजिनल पढ़ने में कितना मजा आएगा लोगों को मैं मतलब बस सोच भी नहीं सकता, क्योंकि जो एक ऑथेंटिसिटी होती है कि जिस कहानी की, कि आपको पता है आप कोई फिक्शन किताब पढ़ रहे हैं और एक कोई कहानी है, ये शायद ये एक्चुअली शायद कभी हुआ भी ना हो और ना ही कभी हो, बट एट द सेम टाइम टू बी एबल टू कन्विंस अ रीडर और टू एटलीस्ट मेक देम इमेजिन कि अच्छा ये एक्चुअली कभी हो रहा है और ये शायद हुआ है, ये दुनिया एक एग्जिस्ट करती है, उनके दिमाग में वो यू नो कैरेक्टर्स क्रिएट करना, उनकी एंड नॉट जस्ट उनकी ट्रेट्स, नॉट जस्ट द ट्रेट्स दैट यू आर डिस्क्राइबिंग, बट एक इमेज बनाना कि उनका चेहरा ऐसा था, वो चलते ऐसे थे, उनके बोलने का ढंग ऐसा था, दैट इज आई थिंक फैंटास्टिक एंड दैट इज एब्सोल्युटली ग्रेट। बट दैट एक्चुअली गॉट गेट्स मी टू माई सेकेंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन दैट आई आस्क्ड यू, कि क्या आपको लगता है, एंड मैं इसमें पहले सलीम जी से सुनना चाहूंगा बिकॉज ही इज द वन हु ट्रांसलेटेड दिस, बिकॉज देर आर सो मेनी ट्रांसलेशन दैट वी रीड टूडे, राइट, इंग्लिश इज जस्ट बिकम दिस सो कॉल्ड डिनोमिनेटर लैंग्वेज कि जो ज्यादातर लोग पढ़ लेते हैं, पर क्या वो भाषा, वो कल्चर, वो कॉन्टेक्स्ट को कभी भी पूरी तरह कैप्चर कर पाती है, नॉट जस्ट हिंदी, एनी अदर लैंग्वेज इन द वर्ल्ड और एनी अदर लोकल लैंग्वेजेस एज वेल, कि जो एक कॉन्टेक्स्ट होता है, जैसे आपने सलीम जी बताया कि यू नो यू वुड ऑफन थिंक अबाउट हाउ टू कैप्चर द इडियम्स व्हिच वर वेरी लो यू नो और द ह्यूमर, इट्स वेरी कल्चरल एंड कॉन्टेक्चुअल इन नेचर, राइट, कि इट माइट नॉट अपील टू समवन। And to be honest, sir, when I was reading the translation, as much as I loved it, a thought that did cross my mind is that luckily because I am somewhat exposed to North India, I might be able to grasp the humor even through a language barrier. But it might just be that, say, my friend from Tamil Nadu might not be able to get say, the humor behind it. He might understand the story or how things are playing out, right? So what's your take on that? Well, I hope that's not the case. I hope the humor will communicate to readers, you know, of other cultures. You know, I have a feeling that Baramasi is quite a universal story in many ways. And I have a feeling that the idiom, the humor, the culture would be recognizable to people living in, you know, what are called the Badlands in any part of the world. You know, when you and I read a novel that's set in, let's say, Sicily, how do we understand the humor in that novel? I mean, it is extremely local, but we know it through our experience of India. Mm-hmm. Now, Sicily is a little bit like Bundelkhand, you know, it's an extremely feudal part of Italy. It's, you know, dominated by crime families to a very great extent. It's extremely dry and very traditional, conservative and orthodox. Yeah. Right. Very given over to religion, to Catholicism. And the same is true, of course, of what's called redneck country in the USA, where, you know, a lot of the same conditions, cultural conditions apply. Right. You know, a society that has reached a kind of dead end culturally. Right. It's unable to reinvent itself. And the same holds equally, I think, for the Russian Far East. So there's a family resemblance between these lands around the world. And I think readers should be able to recognize that. Secondly, about the humor, you know, not everybody who's read the novel in Hindi or every North Indian who's read it in English sees it as a humorous work. I know of women readers who, in fact, did not find it funny, not in Hindi or in English. They cherished the novel for other reasons. Just the other day, I was talking to somebody who told me that the character that most stood out to her from her reading of the Hindi novel and then later of the translation was that of Binnu, this young girl, you know, who's to be married. Now, I was surprised because Binnu is in many ways, you know, one of the
the least colored in characters. You might almost say colorless, because she's a character looking for color who doesn't find it, because unfortunately she gets slotted into the world in the way that women are expected to be. You know, there's only one future for her, which is marriage, and her character, her personality, her ambitions don't come into it. So I was extremely surprised at that reading of the novel, you know, as a social realist work, not a work primarily of humor. So, I mean, I think a novel should permit all of those readings. It should be read as a comedy by some people. It should be read. It is an extremely bleak novel in terms of what happens. And if you read it from the perspective of the women characters, then you would certainly not find the sort of things that, you know, the male characters find funny at all funny. Yeah, true. That brand of humor. Yeah, and that actually, is a thought that crossed my mind, because, like, you know, I mean, as realistic as it is, when some of the dialogues that are being said by men while describing women, right? And unfortunately, they're real. But I can totally imagine this being a shocker or something that I can go to the extent of making a female feel uncomfortable about what's being said. But Ganji, what's your take on this? आपको लगता है कि कभी एक translation कितना भी अच्छा हो, शायद जैसे आपके केस में, इस केस में, कि जहाँ आपकी एक supervision थी इस पे, कि यानी सलीम जी ने आपको approach किया, वो आपको दिखाते थे, आपने अपने बच्चों से पढ़ाया, आपने उसमें अपना input दिया। पहली बात, मैंने सलीम जी का कोई guide नहीं किया, मैंने कोई supervision नहीं किया, मैंने कोई approval नहीं दिया। मैंने इनको कहा कि आप जब सेटिस्फाइड हो जाएंगे कि आपने बहुत अच्छा कर लिया, तो मेरे लिए वो अच्छा हो गया। मैं उस तरह का कैसे जजमेंट दे सकता हूँ आपको कि आपने अच्छा किया, बिकॉज यू मेरे से बेटर है इस चीज में जो आप करेंगे। मैं एक रीडर के तौर पे इसे पढ़ के देखने के लिए दे दूंगा, वो भी मैंने पूरा दिया नहीं था। मैंने तो बाकी किताब तो अब लोगों ने पढ़ी है, इसके दो चैप्टर मैंने शुरू में बच्चों को दिए थे एंड दे वर सेटिस्फाइड। अभी मैं इस किताब को अभी भी पढ़ के, कभी अपने बारहमासी का पढ़ के देखता हूँ बाद में, यार ये मैंने क्या लिखा था। तो मैं बहुत थॉरली सेटिस्फाइड हूँ कि बहुत कुछ आया है। वैसे हमेशा ये है कि ट्रांसलेशन में कुछ चीज जरा सा, आप जिन बड़े राइटर्स की बात कर रहे थे, रशियन लैंग्वेज के सारे गोगोल से लेके, चेकअप से लेके, टॉलस्टॉय से लेके दोस्तोवस्की तक, सारा मैंने अंग्रेजी में पढ़ा है, मैंने रशियन लैंग्वेज नहीं पढ़ा। मुझे तो दोस्तोवस्की से लेके हर एक का नॉवल मैंने पढ़ा है। आपका मार्क्वेज का काम भी मैंने इंग्लिश में पढ़ा है, मैंने उनके ओरिजिनल उसमें नहीं पढ़ा, मैंने तो हमने नहीं पढ़ा है किसी भी उसमें में से किसी का काम उधर से। तो हमने पर हमें समझ में आया कि क्योंकि वो समाज बिल्कुल ठीक कह रहे थे, जैसे कि सिसली का समाज है तो कोई बहुत अलग नहीं, विश्व में मानव हर जगह वही है और कल्चर ऊपर नीचे होके चरित्र उसी तरह के होते हैं। उनका बेसिक ट्रेट धोखेबाजी का, प्रेम का, गुस्से का, वो बेसिक जो आपके स्वभाव होते हैं वो सब वहां भी यही है। आप प्रेम में पड़ते हैं, प्रेम में धोखा खाते हैं, छूट जाता है, वहां भी सड़च्छा प्रेम होता है, सब जगह होता है। जो सड़च्छा प्रेम इसमें है बिब्बो और उसका, वो सड़च्छा प्रेम हर जगह होता है। तो हाँ, तो सब जगह ये लोग इस तरह करेक्टर दूसरे नाम से दूसरे बैकग्राउंड में मिल जाएंगे आपको, तो आदमी रिलेट करे। और मैं, आप जब कह रहे हो कि साउथ वाला रिलेट शायद ना करे, नहीं वो रिलेट करेगा। मैं आई गो विद दिस कि साउथ वाला डेफिनेटली रिलेट करेगा इस चीज को। सो ट्रांसलेशन से मैं बहुत मोर देन सेटिस्फाइड हूँ। मेरा तो अगले दो उपन्यासों के लिए पकड़ रखा है मैंने सलीम जी को कि भाई ये तो आप ही करना है। तो सलीम जी बड़ी मेहनत से करते हैं और उन पात्रों को शायद कई बार मेरे से ज्यादा समझ के उतरते हैं उसके अंदर, और इतना सिंसियरली ट्रांसलेशन में उतरने वाले लोग हैं कितने लोग। कुछ लोग केवल धंधे, ये इनके लिए प्रोफेशनल काम नहीं है, ये इनके लिए टोटली क्रिएटिव काम है सलीम के लिए। और ये अलीपुरा इसीलिए ऑलमोस्ट एक क्रिएटिव वर्क सलीम जी का भी उतना ही जितना बारहमासी मेरा है। मैं इसको ये मानूंगा कि इसमें क्रिएटिव इनपुट अगर बारहमासी का है अलीपुरा में, तो बारहमासी का एज राइटर मेरा है, पर उतना ही इक्वल क्रिएटिव इनपुट सलीम का है, तब जाके ये अलीपुरा बन पाई वैसी जैसी बनना चाहिए। तो मैं सेटिस्फाइड हूँ, बहुत सेटिस्फाइड हूँ, ये किताब बहुत अच्छी आई है जी।
Sorry, Siddharth, may I button here? Sure. Yeah, okay. I'd like to take your question off at a tangent, if I may. You know, Dr. Chaturvedi has, of course, been enormously kind as always. But, you know, Siddharth, why should we always think in terms of what is lost when a text is translated? You know, loss is written into the story always. You know, when you, let's say, sit down to write your journal or whatever you write, let's say a poem or a short story, you would notice that not everything that you're trying to say gets across in language. There's so much that you feel, you know, which you find it hard to express or which, you know, doesn't quite enter into the sentences that you write. So, I mean, loss is always part of the story of writing and it is equally part of the story of translation. But, I mean, think in terms of what a text gains through translation. You know, a translation is not a substitute for the original work. Okay. It's in fact, quite different from the original work in spirit. You know, the original work is immutable. Once it's written, it's there, and it's available to everybody in its original form for all time to come. Translation, on the other hand, is never definitive. It's always provisional. So any text that makes a home for itself in a new culture will always translate it again and again by various translators who will try to reach for the text and its their pleasure in it and, you know, what they saw in it in by different means. You know, if you think of, let's say, a great work, I'm sorry, am I going on too long? No. Please take your time. There's absolutely no time limit for this. Thanks so much. So, I mean, all right, let's think of Pushkin, you know, who's a very central figure in 18th century Russian writing. Now, lots of people have tried to translate Pushkin and they've done it by their lights in different ways. You know, one person who was really concerned about getting lost when a text is translated is Vladimir Nabokov. And Nabokov's translation of Pushkin was, you know, he went after the connotations of words to a Russian reader. And he tried to communicate the experience of reading it in Russian to the English language reader. So it was a very difficult translation for English language readers to read because it alienated them from English. It tried to turn them into Russian readers mentally. Now, you can do that for sure. But when you do that, you lose a lot of Pushkin because the point of Pushkin, the pleasure of Pushkin is his facility and his felicity. You know, he is a very easy and engaging and absorbing poet. And you have immediate access to his character, their frames of mind, and so on. Now, if you try to translate as Nabokov did, then you lose all that. And you're giving primacy to language. So, you know, you could do that, but you're safe with Pushkin because lots and lots of people translate Pushkin. That's what I was trying to say. That, you know, even when you let three readers sit down to read Baramasi in Hindi, they don't always take away the same sense of the novel. As I was telling you, some people regard it as a very bleak story. Others who just find it hilarious all the way and it splits them up. So, you can't say that one reader's understood it correctly and the other hasn't got, you know, the cultural import of the work. The same is true of translations. Thank you, Salimji. And now we've unfortunately come to the end of our interview, but I just have one last question for both of you. And that's, again, a traditional one I ask on my podcast. I always ask my authors. But I believe very strongly, in fact, for that matter, that a very good writer is also a very passionate and voracious reader. You know, because once you get lost in the world, or for that matter, not just a reader, but just a consumer of art, right? Like it might be movies or paintings or plays or whatever, because that is what drives that creative mind. So if I could just ask you, the two of you, obviously, I know as a reader, it's very difficult to name one favorite book, but maybe three books that you think the world needs to read, or maybe three books that really impacted you. Not necessarily your favorite books, but three kitabe jo aapko, I don't know, jinhone aapki zindagi badli ya aapko lagta hai har insaan ko padhni chahiye. Mujhe ye question hamesha hi kisi aapne pucha hai ya pehle bhi kisi ne, jab aap keh dete ho ki ek kitab bata dijiye ya teen kitab bata dijiye, to aap maine jo kam se kam main apne man mein is samay कम से कम 20 किताबें तो ऐसी आनी चाहिए क्योंकि मेरी भाषा में ही, हिंदी में भी, फिर अंग्रेजी में भी मैंने जो पढ़े, मैंने रशियन का पढ़ा है, मैंने बहुत पढ़ा है, मैं वॉइसियस रीडर हूँ, मैं बहुत पढ़ता हूँ, अभी भी पढ़ता हूँ. और मैंने फिर जो लिटररी किताबों के अलावा जो चीजें पढ़ी हैं,
उनमें से आप जब मुझे कहेंगे कि आप कोई तीन किताबें ऐसी बता दीजिए मुझे तो, और जिसने आपको बदल दिया हो या आपके लेखन पे प्रभावित किया हो, जिसने जिसने भी किताब ने जिस बड़े राइटर ने मुझे जीवन की समझ दी उसने मैं एक बेहतर राइटर बनाया जी, जिसने मुझे राइटिंग के बारे में जो भाषा का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे हिंदी में फर्नीचर तरात रेणु है, तो रेणु ने जो लैंग्वेज के साथ प्ले किया है वो अपने आप में, जब तक आप रेणु को पढ़ेंगे नहीं समझ नहीं सकते कि आप कैसे, या कि निर्मल वर्मा जो कहानियों के बहुत, उनका उनकी पढ़िए आप कैसे कहानी कही जाती है, कैसे इमेजेस क्रिएट होती हैं, कैसे वातावरण बनता है। तो ऐसे मैं अंग्रेजी में मैंने 1984 पढ़ा था, 1984 पढ़ने के दौरान में मैं पागलखाना अपना उपन्यास लिख रहा था, तो मैंने 100 इयर्स ऑफ सॉलिट्यूड पढ़ा था, मैंने जब अन्ना केरना पढ़ा या इनका तोलस्टॉय की पढ़ा, चेखव का पूरा वर्क पढ़ा, इनमें से हर एक ने मुझे कुछ कुछ बदला होगा, हर एक ने मुझे बदला होगा। हिंदी में प्रेमचंद को पढ़ा है या परसाई को पढ़ा है, परसाई बहुत बड़े हिंदी के व्यंगकार हैं, या शरद जोशी के साथ लैंग्वेज से खेलना सीखा मैंने, तो रविन्द्रनाथ त्यागी से मैंने लैंग्वेज से खेलना सीखा, मैंने श्याल शुक्ल से एक कैसे ह्यूमर में आप कैसे कथा कह सकते हैं ये सीखा, तो मैंने उर्दू में इतना सारा बैंक पढ़ा और उर्दू के राइटर से सीखा, वो भी एक यूसुफी जी है मुश्ताक अहमद यूसुफी, उनको पढ़ के मैंने कैसे आप चमत्कारिक वाक्य बना के और ह्यूमर कह सकते हैं, तो मैंने बहुतों से बहुत कुछ सीखा है। तो जब आप मुझसे तीन किताबों की बात करते हैं तो आप मुझसे अन्याय करने के लिए कह रहे हैं, जो मैं नहीं करूंगा मैं आपसे अन्याय करने के लिए तो कभी नहीं कहूंगा, बट आपके आंसर से मुझे काफी मैं जो आप कहना चाहते थे वही मैं आपसे कहलवाना चाहता था कि आपकी कुछ जो आपकी यही जो ऑथर जो आपके दिमाग में पहली बार आए या जो किताबें आपको यही मैं इनके यही इनके बारे में जानना चाहता था। सलीम जी व्हाट अबाउट यू, व्हाट इफ आई नो ज्ञान जी हैज लिमिटेड द स्कोप ऑफ दिस आंसर फॉर यू, बट व्हाट वुड I don't think I could recommend books to others yet. Everybody has to find their own books, books that would be central to their lives. And nobody's experience is, you know, a guide to anyone else, really. I'd love to know what those books are for you. Okay. Do you have three books? That's quite... Okay. I don't have... I have a few books, but maybe I'll tell you the three I have on the top of my mind. So there's this one book by this author called Jhumpa Lahiri. It's titled In Other Words. And maybe aap shayad isse zyada associate karein because you've translated it. So, Gyan ji, iski story bahut sundar hai. Jhumpa Lahiri ji is, I don't know if you've heard of her. Jhumpa Lahiri. Haan ji. Maine Jhumpa Lahiri to padha hai. Ji. Ji, to unki, unne kuch 2011 ya 12 mein unko ye khyal aaya ki she's always felt an affinity towards the Italian language. To unhone apne sab boriya bistar bhaand ke wo shift ho gayi Italy. और वहां पे उन्होंने इटालियन लैंग्वेज सीखी और ये पहली किताब है जो उन्होंने अपनी उस एक्सपीरियंस के बारे में लिखी, एंड शी रोट इट इन इटालियन फर्स्ट एंड देन गॉट इट ट्रांसलेटेड टू इंग्लिश एंड शी इज कम आउट विद अनदर वर्क रिसेंटली व्हिच इज प्योरली रिटन इन इटालियन एंड ट्रांसलेटेड बाय हर, बट इन अदर वर्ड्स मुझे बहुत सुंदर किताब लगी क्योंकि उससे मुझे भाषा का महत्व समझ में आया। वो पढ़ने के बाद मेरे लिए जो लैंग्वेज वॉज नो लॉन्गर अ लैंग्वेज बट इट वॉज अ कल्चरल रेवोल्यूशन, कि द थिंग्स दैट यू कैन बी सेड इन वन वर्ड और व्हाट वन वर्ड इनकैप्सुलेट्स फॉर पीपल इज सो मच, एंड दैट जस्ट मेड मी फील इन फॉल इन लव विद यू नो हाउ लैंग्वेजेस आर स्पोकन एंड यूज्ड। फिर मुझे सर एक किताब अच्छी लगी थी, आई थिंक 2014 या 15 में आई थी, हालांकि मैंने बहुत बाद में पढ़ी थी, इज दिस बुक कॉल्ड द लाइव्स ऑफ अदर्स बाय नील मुखर्जी। ये 1960s बंगाल में सेट है जहाँ पे एक सेमी एरिस्टोक्रेटिक फैमिली में के बारे में है कि उनकी लाइफ कैसे चलती है और उनमें एक बच्चा जो है वो नक्सलबारी मूवमेंट ज्वाइन करता है, उसकी जिंदगी कैसे चलती है, एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग अबाउट हाउ इट डील्स विद क्लैशेस ऑफ आइडियल्स, कि जैसे आजकल के ज़माने में एंड पर्टिकुलरली आज के सुपर पोलिटिकली चार्ज टाइम्स में एवरीवन हैज़ दीज आइडियल स्टांसेस दैट दे टेक राइट, but that book very beautifully captures what happens when you are actually forced to make those choices, right? You know how so this person who turns out to be, who joins the Naxals, he eventually gets caught
And there is this really beautiful paragraph and chapters where, you know, when he's being tortured and he eventually ends up giving up his friends or comrades. And, you know, the pain that he feels. Ki acha, maine zindagi bhar is ideal ke liye lada aur maine kaha inke saamne nahi jhukunga. Aur is moment mein jhuk gaya. And this fragility of human nature. Ki aap aise bolne ke liye kaafi baate kar sakte hain, but it's in that moment when you're tested. Ki aap, you know, your patience comes out. So that's a very hard hitting book for me. And haan, ek to bahut hi simple se book thi. It's not actually supremely great literature as people might put it, but The Kite Runner. Actually, my mother had gifted me this book when I was 10 years old, and I read it back then, and it's probably because of that. The book is a very heavy, dark book, and koi 10 saal ke bacche ko generally main kabhi nahi recommend karunga Kite Runner padhe. Main par us kitab se bahut zyada influence hua tha as to how people should be empathetic and kind in life. Like, जैसे मुझे मेरे लिए ये, in fact, ये this, मैं थोड़ा ज्यादा बोल रहा हूँ अभी, but मेरे लिए this entire reason for having this podcast or my Instagram page is because I believe books leave such a major impact on you. They teach you so much about life that I think it's worth sharing with the world at large. But with that, I'll bring the end to this podcast. And thank you so much, Salim ji. Thank you so much, Gyan ji, for joining us. Aap log se baat karke mujhe bahut acha laga. And this is absolutely a wonderful book that's been translated by you, Salim ji. And Gyan ji, aap to iske liye saalon se aapko iske liye accolades mil hi rahe hain. So I can not embarrass you more about it. But this is an absolutely fantastic book. And it's been published by Juggernaut. And it's going to be... it's out there already in stores. Please check it out. And I'm sure you will not be disappointed. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. सुनने के लिए धन्यवाद. अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया, then please like, share and subscribe to our podcast. Check it out on YouTube. Check it out on all different podcasting platforms. हम Instagram पे भी हैं, जहां हम किताबों के बारे में, अलग-अलग भाषाओं की किताबों के बारे में लिखते हैं. उनके बारे में हमारे विचार, our thoughts, everything is captured on our Instagram page at Kitabi Karwan, where we do a bunch of Instagram lives, and we're going to expand into formats where we talk to authors in Hindi, English, probably some other regional languages as well. So please check it out, and if you like it, don't forget to follow us and spread the word with other fellow bibliophiles. Thank you so much.